ନ୍ୟୁଜ୍ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସର ପ୍ରାୟୋଜକ ଦର୍ଶନ ଇଫେକ୍ଟ ଅଗରବତୀ କେବଳ ପ୍ରାର୍ଥନା ନୁହେଁ ପ୍ରେରଣା ବି। ଦେଶରେ ନୂଆ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ ଆସିବା ପରେ ସତର୍କ ଓଡ଼ିଶା। କୋଭିଡ କଟକଣା କଡ଼ାକଡ଼ି କରିବାକୁ ସବୁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନକୁ ଏସ୍ଆର୍ସିଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ। ମାସ୍କ ଓ ସାମାଜିକ ଦୂରତା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ। ସର୍ବସାଧାରଣ ସ୍ଥାନରେ ମାଇକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଦିଆଯିବ ସଚେତନତାର ବାର୍ତ୍ତା। ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଓ ସ୍କୁଲରେ ସାନିଟାଇଜେସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା। ରାଜଧାନୀରେ କରୋନାକୁ ନେଇ ବେପରୁଆ ଲୋକେ। ଛକ ବଜାରରେ ମାଳମାଳ ହୋଇ ବୁଲୁଛନ୍ତି। ବିନା ମାସ୍କରେ ଚାଲିଛି କିଣା ବିକା। ଭୁଲିଗଲେଣି ସାମାଜିକ ଦୂରତା, ପଚାରିଲେ ମିଳୁଛି ଅଜବ ଉତ୍ତର। ସଂକ୍ରମଣ ଭୟ ବଢ଼ିବା ପରେ କଡ଼ାକଡ଼ି ହେଲା କଟକଣା। ଡିସିପି କହିଲେ ଆବଶ୍ୟକ ପଡ଼ିଲେ ହେବ ଦୃଢ଼ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ। କରୋନା ନେଇ ଗଞ୍ଜାମ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନର ଆଗୁଆ ତତ୍ପରତା। ପ୍ରଥମ ଜିଲ୍ଲା ଭାବେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଏସ୍ଓପି ଲାଗୁ। ଧାର୍ମିକ ଅନୁଷ୍ଠାନ, ବଜାର, ଜନଗହଳିପୂର୍ଣ୍ଣ ସ୍ଥାନରେ ନିୟମ କଡ଼ାକଡ଼ି। ମାସ୍କ ପିନ୍ଧିବା, ସାମାଜିକ ଦୂରତା ରକ୍ଷା କରିବା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ। ସ୍ଥିତି ସମୀକ୍ଷା କଲେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ। ଲକ୍ଡାଉନ୍, ସଟ୍ଡାଉନ୍ ଲାଗୁ ନ କରିବାକୁ ଲୋକଙ୍କ ଅନୁରୋଧ। ଷାଠିଏ ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିଲା ପିଆଜ କିଲୋ, 15 ଦିନରେ 20 ଟଙ୍କା ବୃଦ୍ଧି। ଚିନ୍ତାରେ ଖାଉଟି ଚାଷୀ ଆନ୍ଦୋଳନ। ନାସିକରେ ଅଦିନିଆ ବର୍ଷାକୁ ଦାୟୀ କଲେ ହୋଲସେଲ ବ୍ୟବସାୟୀ। ଆଗକୁ ଆହୁରି ଦର ବଢ଼ିବା ନେଇ ସତର୍କ କଲା ଛତ୍ରବଜାର ବ୍ୟବସାୟୀ ସଂଘ। ଖଣ୍ଡଗିରି ମାଘବେଳେ ଆକର୍ଷଣ ପାଲଟିଛନ୍ତି ସ୍ନାତକୋତ୍ତର ସନ୍ନ୍ୟାସୀ। ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ପରିବାର ସଦସ୍ୟଙ୍କୁ ହରାଇବା ପରେ ତୁଟିଲା ସାଂସାରିକ ମୋହ। ସନାତନ ଧର୍ମର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ସହିତ କୁସଂସ୍କାର ଦୂର କରିବାରେ ଲାଗିଛନ୍ତି ସୋମଦେବ ବାବା। ସେବେଳେ ସାଧୁସନ୍ଥଙ୍କ ସମାଗମ ଦେଖିବାକୁ ଜମୁଛି ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କ ଭିଡ଼। ନମସ୍କାର, ବୁଲେଟିନକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି, ମୁଁ ସ୍ୱାଗତିକା। ରାଜ୍ୟରେ କଡ଼ାକଡ଼ି ହେଲା କୋଭିଡ କଟକଣା। ଅନ୍ୟ ରାଜ୍ୟରେ କୋଭିଡ ସଂକ୍ରମଣ ବୃଦ୍ଧି ପରେ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାପାଳ, କମିଶନର ଓ ଏସ୍ପିଙ୍କୁ ଚିଠି ଲେଖି ନିୟମ କଡ଼ାକଡ଼ି କରିବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରିଲିଫ କମିଶନର। ସବୁ ସ୍ଥାନରେ ମାସ୍କ ଏବଂ ସାମାଜିକ ଦୂରତା ନିୟମ କଡ଼ାକଡ଼ି କରିବାକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ଏସ୍ଆର୍ସି। ସର୍ବସାଧାରଣ ସ୍ଥାନରେ ମାଇକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ସଚେତନତାର ବାର୍ତ୍ତା ଦିଆଯିବ। କୋଭିଡ ନିୟମରେ ଅବହେଳା ପାଇଁ ଅଫିସ, ସ୍କୁଲ କିମ୍ବା ସଂସ୍ଥାର ମୁଖ୍ୟ ଦାୟୀ ରହିବେ। ତେବେ ସାମାଜିକ, ଧାର୍ମିକ ଏବଂ କ୍ରୀଡ଼ା ଭଳି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ପୂର୍ବ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ସଂଖ୍ୟାଠାରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଏକାଠି ହୋଇପାରିବେ ନାହିଁ। ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ିଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସବୁ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନରେ ସାନିଟାଇଜ ହେବ। ତା ସହିତ ମାସ୍କ ପିନ୍ଧିବା, ସାମାଜିକ ଦୂରତା ରକ୍ଷା କରାଯିବ। କୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର କରୋନା ଲକ୍ଷଣ ଥିଲେ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ନିକଟସ୍ଥ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କେନ୍ଦ୍ରରେ ଜଣାଇବା ସହିତ ବିଶେଷଜ୍ଞଙ୍କ ପରାମର୍ଶ ଅନୁଯାୟୀ ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରାଯିବାକୁ କୁହାଯାଇଛି। ସ୍କୁଲରେ ପାଠପଢ଼ା ବ୍ୟତୀତ ଅନ୍ୟ କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହୋଇପାରିବ ନାହିଁ। ହୋଟେଲ, ଢାବା ଏବଂ ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ଉପରେ ନଜର ରଖିବ ପ୍ରଶାସନ। ନିୟମ ପାଳନ ହେଉଛି କି ନାହିଁ ଦେଖିବାକୁ ନିୟମିତ ଭାବରେ ଯାଞ୍ଚ କରିବେ ଅଧିକାରୀ ଏବଂ କୋଭିଡ ନିୟମ ପାଳନ ହେଉନଥିଲେ ଦୋକାନ ଓ ସଂସ୍ଥା ସିଲ୍ କରିବାକୁ କହିଛନ୍ତି ଏସ୍ଆର୍ସି। ସେପଟେ ପ୍ରତି ସପ୍ତାହରେ ଏସ୍ଆର୍ସିଙ୍କୁ ରିପୋର୍ଟ ଦେବା ହେବେ ଜିଲ୍ଲାପାଳ, ଏସ୍ପି ଏବଂ କମିଶନର। କରୋନା ପାଇଁ ପୁଣି ବଢ଼ିଲା ସତର୍କତା, କଡ଼ାକଡ଼ି ହୋଇଛି କଟକଣା, ନିୟମ ନ ମାନିଲେ ହେବ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ। ମହାରାଷ୍ଟ୍ରକୁ ଦେଖି ରାଜ୍ୟରେ ଏବେ କରୋନା ଲେଉଟିଲାଣି ଭୟ। ତେବେ କଟକଣା କୋହଳ ପରେ ଲୋକମାନେ ବେପରୁଆ ହୋଇଛନ୍ତି। ମାସ୍କ ପିନ୍ଧିବା ଯେମିତି ଅନେକ ଲୋକ ଭୁଲିଗଲେଣି। ଯଦିଓ ସଂକ୍ରମଣ କମିଛି କିନ୍ତୁ ସତର୍କ ନ ହେଲେ ସଙ୍ଗୀନ ହୋଇପାରେ ସ୍ଥିତି। ଖଣ୍ଡଗିରି ଛକ ବିନା ମାସ୍କରେ ବିନ୍ଦାସରେ ଚାଲିଛନ୍ତି ଲୋକ। ଦୃଶ୍ୟ ନମ୍ବର 2 ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ଷ୍ଟାଣ୍ଡ, ବସ୍ ଅପେକ୍ଷାରେ ଯାତ୍ରୀ, ହେଲେ ନାହିଁ ସାମାଜିକ ଦୂରତା। ଦୃଶ୍ୟ ନମ୍ବର 3 ମାର୍କେଟ ବିଲ୍ଡିଂ, ବିନା ମାସ୍କରେ କିଣା ବିକାରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଗ୍ରାହକ ଓ ବ୍ୟବସାୟୀ। କେବଳ ଏହି ଗୋଟିଏ କି ଦୁଇଟି ସ୍ଥାନ ନୁହେଁ, ରାସ୍ତାଘାଟ, ଛକ ବଜାର ସବୁଠି କୋଭିଡ ନିୟମର ଉଲ୍ଲଂଘନ ହେଉଛି। ମାସ୍କ ପିନ୍ଧିବାକୁ ଯେମିତି ଆଉ କେହି ଇଚ୍ଛା କରୁନାହାନ୍ତି, କାହାର ପାଟି ତଳେ ମାସ୍କ ବନ୍ଧା ହୋଇଛି ତ ଆଉ କେହି ମାସ୍କ ପିନ୍ଧି ନାହାନ୍ତି। ପୁଣି ଛକ ବଜାରରେ ମାଳମାଳ ହୋଇ ବୁଲୁଛନ୍ତି। ବିନା ମାସ୍କରେ ବୁଲୁଥିବା ନେଇ ପଚାରିଲେ ଅଜବ ଉତ୍ତର ମିଳୁଛି। କିଏ ଭୁଲି ଯାଇଛନ୍ତି ତ ଆଉ କିଏ ଖରା ପାଇଁ ମାସ୍କ ପିନ୍ଧି ନଥିବା କହିଛନ୍ତି। ହଁ, ଖରା ପାଇଁ ହିଁ ପିନ୍ଧୁଥିଲି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗରମ ଚାଲିଛି ନା ବହୁତ। ମାସ୍କ ପାଇଁ କୁହା ହଉଛି କେମିତି ପିନ୍ଧିନାହାନ୍ତି, ଭୁଲି ଯାଇଛି ମାନେ ନାଇଁ, ନହେଲେ ସବୁବେଳେ ଆଣେ।
महाराष्ट्र रे कोरोना संक्रमण बढ़िबा पर राज्य रे भय बढ़िछि तेणु पुणि थरे कड़ाकड़ी होईछि कटकणा मास्क सामाजिक दूरत्व को गुरुत्व दिया जायछि हाट मॉल विभिन्न दुकान गुड़ी को टार्गेट करा जायछि ए सब भिड़ जगार नजर रखिबे स्वतंत्र टीम आवश्यक पड़िले दृढ़ कार्यानुष्ठान दिया डबल हेलमेट चेकिंग हो अबा कोरोना कटकणा ता ऊपर नजर रहिबो बोली कहिछन्ति भुवनेश्वर डीसीपी सरकारको गाइडलाइन एवं मध्य बलवत्तर अछि प्रतिमास जो गाइडलाइन जारी करछन्ति फेब्रुअरी मासर गाइडलाइन जो आछि सेथिरे मास्क एवं सोशल डिस्टेंस एवं लार्ज स्केल गैदरिंग मना करा हेछि मास्क रे आमे कंटीन्यूअस फाइन करूछु आमे मास्क उपरे अधिक जोर देबु एवं फाइन परिणाम बढ़ेबु आमे जनसाधारण को अपील करिबु पुलिस को जेपरि फाइन करबाकु न पड़े से माने मास्क व्यवहार करंतु सानिटाइजर व्यवहार करंतु एवं सोशल डिस्टेंस कि मेंटेन करंतु आमे धर्म कार्य पई नगले चलिबो वर्तमान होटल रे भिड़ नगले चलिबो मांस दुकान माछ दुकान रे भिड़ न चलेले चलिबो आमको रेस्ट्रिक्ट करबाकु पड़िबो गत सप्ताह भितर राजधानी रे प्राय 20 आक्रांत चिन्हट होइछंती शहर रे संक्रमण कमिछि सत हेले बेपरवा हेले स्थिति पूर्ण बिगिडीबार आशंका को एडाई दिया जाय न पारे भुवनेश्वर कैमरामैन आशीष दास को सह शुभलक्ष्मी बळ न्यूज 18 इंडिया पुणि कोरोना भय देशर विभिन्न राज्य रे कोरोनार लेउटाणी को नै एबे चिंता रे राज्य सरकार एहा को दृष्टि रखी राज्यर प्रथम जिला भाबरे गंजाम जिला प्रशासन कोरोना पई जारी करिछंती स्वतंत्र एसओपी विशेष करी मास्क परिधान करबा एवं सामाजिक दूरता को गुरुत्व दिया जायछि जिला प्रशासन एभली नुआ एसओपी को स्वागत करिछंती लोके महाराष्ट्र समेत आउ किछि कोरोना ग्राफ बढ़िबा परे ओडिसा रे सतर्कता एने राज्य स्वास्थ्य विभाग सब जिल्लापालंकु सजाग रहिबाकु चिट्ठी लिखिछंती एहा को दृष्टि रे रखी तत्परता देखाइछि गंजाम जिल्ला प्रशासन जिल्ला रे लागू होईछि स्वतंत्र एसओपी धार्मिक अनुष्ठान बजार भली विभिन्न जनगहलीपूर्ण स्थान रे कोविड नियम कड़ाकड़ी लागू हेबो एहा बाद सरकारी कार्यालय रे मास्क पिंधिबा सामाजिक दूरता रक्षा करबा बाध्यतामूलक जिल्लार समस्त ब्लॉक तहसील ओ एनएससी गुडीक रे हेबो मास्क चेकिंग पॉइंट स्थानीय थाना अधिकारीक सहायता रे वीडियो तहसीलदार मास्क जांच करिवे आशा आंगनवाड़ी एएनएम कर्मी कोरोना संदिग्ध को चिन्हट करबा सह सेमानकर कोविड टेस्ट करबा पई मध्य निर्देश दैछंती जिल्लापाल दोकानी माने कोविड कटकणा न मानिले कड़ा कार्यानुष्ठान नियाजिबो ब्रह्मपुर शहर मध्य रे कोविड कटकणा को जोरदार करा जिबो किभले लोके हाको पालन करिवे ता उपरे गुरुत्व दिया जिबो बोली कहिछंती ब्रह्मपुर महानगर निगम रे कमिश्नर एसओपी जारी हेबा परे जिल्लापालक सह वरिष्ठ अधिकारी साइकिल रे बुली बुली लोकंकु सचेतन करबा सहित शहर रे किभली रहिछि परिष्कार परिच्छन्नता परखिथिले राज्य सरकार तरफ गाइडलाइन जारी हे गेला ताकु नै के गंजाम रे भी आमी कोविड रोकिबा पई फ्यूचर इन्फेक्शन रोकिबा पई आमी गाइडलाइन जारी करिछु ए गाइडलाइन बेसिकली सचेतनता उपरे आधारित अछि आमे अवेयरनेस उपरे बहुत जोर देबु जेते की भी अनुष्ठान खोला जाय छी सेठी भी आमे निर्देश दै छु कि सामाजिक दूरता रे से पालन करिवे हम समस्त को कोरोना प्रोटोकॉल अथरे फॉलो करिवो पड़िबो जेहेतु अन्य स्टेट रे स्पाइक हम को देखबा मिलु छी आ उथरे हम को कोरोना जोटा हमर कटकना छी ताको स्टिक करिवो पड़िबो बेसिकली हमर आउथरे हमें लोगन को अवेयर करना करिवा उपरे हमर गुरुत्व रहइबो जिला प्रशासन आगुआ पदक्षेप आउ कोरोना कटकणा को स्वागत करिछंती ब्रह्मपुर बासिंदा पूर्वरु गंजाम जिला विशेष भावे कोरोना द्वारा प्रभावित होइथिला सह सह लोके कोरोना रे आक्रांत होइथिले किंतु जिला प्रशासन रा कठोर पदक्षेप सहित जिल्लावासी समस्त नियम पालन करबा द्वारा महामारी प्रभाव कमिथिला संक्रमण हार कमिथिले भी लोके सचेतन रहिबा आवश्यक लॉकडाउन ओ शटडाउन द्वारा विशेष भावे व्यवसायी माने प्रभावित होइथिले हेले एथर कोरोना नियम पालन करबा को प्रतिश्रुति दैछंती किंतु लॉकडाउन ओ शटडाउन न करबा को जिल्ला प्रशासन को अनुरोध करिछंती शहरवासी वर्तमान खबर कागज टीवी रे देखा जाउची जे बॉम्बे आ महाराष्ट्र केरल रे आरंभ हिची मु देखुची गंजाम जिल्ला रे टिके ढिला हिचंती हां गतकाली जो नोटिफिकेशन है सरकार तरफ स्वागत योग्य पदक्षेप नहीं गत वर्ष तो जहाँ होता लॉकडाउन शटडाउन से आम बहुत बहुमात्रा प्रभावित होचु किंतु आमर बिजनेस भी व्यवसाय भी बहुत फरक पड़ी कि आसंता जो एसओपी गाइडलाइंस कर गवर्नमेंट से आम पूरा पूरी पालन करने को आम प्रस्तुत आम फॉलो करूँ किंतु गत वर्ष भली एमती शटडाउन लॉकडाउन न हो जाए आम प्रशासन को अनुरोध करुचु राज्यर प्रथम जिला भावे गंजाम जिला प्रशासन पक्षर कोविड कटकणार नुआ एसओपी जारी करा बेले एही समस्त नियम को पालन करने सहित जिला प्रशासन जो आईन रही तथा नुआ नुआ नियम को पालन करने जरूरी ब्रह्मपुर कैलाशपेरा न्यूज 18 ओडिया
କୋଭିଡ୍ ଯୋଦ୍ଧା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀ 56 ବର୍ଷୀୟ ରଞ୍ଜିତ କୁମାର ରାଉତଙ୍କ ପରଲୋକ। ଦୀର୍ଘ 30 ବର୍ଷ ଧରି ରଞ୍ଜିତ ସ୍ୱର୍ଗତର ସହରାଞ୍ଚଳ ପ୍ରାଥମିକ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକେନ୍ଦ୍ରରେ ଫିଲ୍ଡ ୱାର୍କର ଭାବରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ। ଗତକାଲି ରଞ୍ଜିତ କୋଭିଡ୍ ଟିକାର ଦ୍ୱିତୀୟ ଡୋଜ୍ ନେଇଥିଲେ। ସନ୍ଧ୍ୟା ସମୟରେ ଛାତିରେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ଅନୁଭବ କରିବା ସହିତ ଘରେ ଅସୁସ୍ଥ ହୋଇପଡ଼ିଥିଲେ। ପାଟି ଓ ନାକରୁ ଫେଣ ବାହାରି ଅଚେତ ହୋଇପଡ଼ିବା ପରେ ତୁରନ୍ତ ପରିବାର ଲୋକମାନେ ପୁରୀ ସଦର ମହକୁମା ଚିକିତ୍ସାଳୟକୁ ଆଣିଥିଲେ, ହେଲେ ସେଠାରେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି। ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କର ଦେଖିବା କି ମଧୁମେହ, ଉଚ୍ଚ ରକ୍ତଚାପ, ହୃଦ୍ଘାତ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲା। ଶବ ବ୍ୟବଚ୍ଛେଦ ରିପୋର୍ଟ ଆସିବା ପରେ ମୃତ୍ୟୁର ସଠିକ୍ କାରଣ ଜଣାପଡ଼ିବ ବୋଲି ଏଡିଏମ୍ଓ କହିଛନ୍ତି। ସେପଟେ ରଞ୍ଜିତଙ୍କ ରୋଜଗାର ଉପରେ ପତ୍ନୀ, ପୁଅ ଏବଂ ଝିଅ ନିର୍ଭର କରୁଥିଲେ। ଏନେଇ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ଦାବି କରିଛନ୍ତି ପରିବାର ଲୋକେ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ ଅନୁଯାୟୀ ଆମର ନିୟରେଷ୍ଟ ମେଡିକାଲ କଲେଜକୁ ପଠାଇବୁ, ଯେଉଁଠି FMT ସ୍ପେଶାଲିଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ଆଉ ପାଥୋଲୋଜିଷ୍ଟ ଇଏ ଅଛନ୍ତି, ଏବଂ ଇଏ ପାଇଁ ସେଠି ଯିବ। ସେଠି ଯାଇକି ପୋଷ୍ଟ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ୍ କରାଯିବ, ତା'ପରେ ବିଷେରା ଗୁଡ଼ାକ ଯିବ ପରୀକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ, ପରୀକ୍ଷା ହେବା ପାଇଁ ଯିବ। ହିଷ୍ଟୋପାଥୋଲୋଜିକାଲ ଆଣ୍ଡ ଟକ୍ସିକୋଲୋଜିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ହେବା ପାଇଁ ଯିବ। ସବୁ ରିପୋର୍ଟ ଆସିଲେ ଆମେ ତା'ର ଡିଟେଲ କ'ଣ ଡେଟ୍ କରୁଛୁ। ସେକେଣ୍ଡ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ନେଲା ପରେ ତାଙ୍କ ଦେହ ଟିକେ ଅସୁସ୍ଥ ବୋଲି କହୁଥିଲି, ମା' ସାଙ୍ଗେ ଡିସ୍କସ୍ କରିଥିଲେ। ତା'ପରେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ମୁଁ ମୋର ଅଫିସ୍ କାମ କଲି, ତା'ପରେ ଆସିଲା ପରେ ରାତିରେ ସେ ଖାଇସାରିଲା ପରେ ଦେହ ଟିକେ ସିରିୟସ୍ ହେଇଗଲା। ତା'ପରେ ମୁଁ ଆମ ଭାଇ ତାକୁ ନେଇକି ଆସିଲୁ, ମେଡ଼ିକାଲ ନେଇକି ଆସିଲୁ। ରାସ୍ତାରେ ହିଁ ତାଙ୍କ ବହୁତ ଜୋର ପେନ୍ ହେଲା, ହାର୍ଟ ଷ୍ଟ୍ରୋକ୍ ମାନେ ବହୁତ ଜୋର ପେନ୍ ହେଲା। ଆମେ ଆହୁରି ଫେରେ କଟକ ଚେଞ୍ଜ କଲୁ, ଅଟୋ ଫେରେ ନେଇକି ଆସିଲୁ। ଅଟୋ 10:45 ମେଡ଼ିକାଲରେ ପହଞ୍ଚିଲୁ, ପହଞ୍ଚିଲା ପରେ ସେଠି ଡାକ୍ତର ଦେଖିଲେ ଆଉ ଡେ ଡିକ୍ଲେୟାର କଲେ। ହୋମ ଯଜ୍ଞ ମନ୍ତ୍ର ଉଚ୍ଚାରଣରେ ପ୍ରକମ୍ପିତ ହୋଇଛି ଖଣ୍ଡଗିରି ପାଦଦେଶ, ଚାଲିଛି ମାଘମେଳା। ରାଜ୍ୟ ତଥା ରାଜ୍ୟ ବାହାରୁ ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ସାଧୁସନ୍ଥଙ୍କ ସମାଗମ ହୋଇଛି ଖଣ୍ଡଗିରିରେ। ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଅନ୍ୟତମ ଆକର୍ଷଣ ରହିଛନ୍ତି ଗୁଜରାଟରୁ ଆସିଥିବା ଜଣେ ସ୍ନାତକୋତ୍ତର ସନ୍ନ୍ୟାସୀ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏହି ରିପୋର୍ଟ। ଗୁଜରାଟ କଚ୍ଛର ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ସୋମଦେବ ବାବା ଜନ୍ମ ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶରେ। ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର ଆଜାଦ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟରୁ ସ୍ନାତକୋତ୍ତର ହାସଲ। ଦୁର୍ଘଟଣାରେ ପରିବାରର ସମସ୍ତ ସଦସ୍ୟଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ସହ ନିଜର ଏକ ହାତ ହରାଇଲେ। ଏହାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ସଂସାର ମୋହରୁ ଦୂରେଇ ଗଲେ ସୋମଦେବ ବାବା। ପରେ ପରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ସନ୍ନ୍ୟାସୀ ଜୀବନ, ସନାତନ ଧର୍ମର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାରରେ ଲାଗିପଡ଼ିଲେ। ଏବେ ଖଣ୍ଡଗିରି ମାଘ ମେଳାରେ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି ଏହି ବାବା। ନିଜ ଛୋଟ ଝିଅର ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ଜଣେ ଝିଅକୁ ପୋଷ୍ୟ ସନ୍ତାନ ଭାବେ ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। ପାଠ ପଢ଼ାଇବା ପରେ କାନପୁରର ଏକ ଘରୋଇ ହସ୍ପିଟାଲରେ ନର୍ସ ଭାବେ ଚାକିରି କରୁଛି, କିନ୍ତୁ ଦୀର୍ଘ 8 ବର୍ଷ ହେଲା ସାଂସାରିକ ମୋହ ତ୍ୟାଗ କରି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଗ୍ରସର ହୋଇଛନ୍ତି। ସମାଜରୁ କୁସଂସ୍କାର ଦୂରେଇ ସନାତନ ଧର୍ମର ପ୍ରଚାର କରିବା ତାଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ଭଳି ଏକାଧିକ ସାଧୁ ସନ୍ତଙ୍କ ସମାଗମ ହୋଇଛି ଖଣ୍ଡଗିରି ମାଘ ମେଳାରେ। स्नान ध्यान किया, भभूति चढ़ाई, अपने धूना पे आ गए, भगवान का भजन किया। भजन करने के बाद अपना तपस्या पे बैठ जाते हैं और बाकी इसके बाद जो समय मिलता है, तो मैंने बताया कि जो लोग उल्टा भटक रहे हैं उनको सही रास्ता पर ले जाना हमारा कर्तव्य है। सनातन धर्म की रक्षा करना हमारा कर्तव्य, उसमें आपका भी बनता है। सनातन धर्म के प्रति कम जो है हमारी वो घटती जा रही है भावना, तो यही चाहेंगे कि ये आगे बढ़े और हम भी यही कोशिश करते हैं युवाओं से भी। ये मैं तो खास तौर से युवाओं के लिए कहूँगा कि वो आगे बढ़ के मतलब हमारे सनातन धर्म को जो है आगे बढ़ाने में हमारा सहयोग करें। ओडिशा समेत काशी, वाराणसी, अयोध्या, हरिद्वार भली विभिन्न स्थानों साधु संत नागा साधु आकु संज जाए चली पूजार्चना। सेपटे साधु संतों समागम देखा श्रद्धा मन में अनेक उत्साह, ଅନେକ ଲୋକ ପୂଜାରେ ସାମିଲ ହେବା ସହ ସାଧୁ ସନ୍ଥଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ ଲାଭ କରିଛନ୍ତି। ଡେଫିନେଟଲି ଆଟମସ୍ଫିୟରଟା କମ୍ଫର୍ଟେବୁଲ ଅଛି ଆଉ ସୁଦିଂ ଅଛି, ଭଲ ଲାଗୁଛି। ଏମିତି ହେବା କଥା ମଝିରେ ମଝିରେ କରୋନା ୟା ଦ୍ୱାରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେବ ସେଟା କରେକ୍ଟ ନୁହେଁ, ବଟ୍ ଗୋଟେ ସଚେତନତା ରହିବ, ଗୋଟେ ଭଗବତ ବିଶ୍ୱାସଟା ବଢ଼ିବ, ଆଉ ସେଇଟା ଉପରେ ତ ସବୁ ଡିପେଣ୍ଡ କରୁଛି ନା। ଏଥର ଟିକେ ଭିଡ଼ କମ୍ ଅଛି, ଟିକେ ସେ କମ୍ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଆଉ ଥରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାଣି, ଧୀରେ ଧୀରେ ଲୋକ ଆସିବା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲାଣି, ଭଲ ଲାଗୁଛି। ଆମେ ବି ବର୍ଷେ ଧରିକି ଆସିନଥିଲୁ, ବର୍ଷେ ପରେ ଆସିଲୁ, ଭଲ ଲାଗୁଛି। କୋଭିଡ୍ କଟକଣା ପାଇଁ ଏଥର ମେଳା ଆଉ ଯାତ୍ରାକୁ ଅନୁମତି ମିଳିନି, କିନ୍ତୁ ପରମ୍ପରା ଅନୁସାରେ ଚାଲିଛି ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା। 9 ଦିନ ଧରି ଚାଲିବ ଖଣ୍ଡଗିରି ମାଘ ମେଳା। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ଆଶିଷ ଦାସଙ୍କ ସହ ଶୁଭଲକ୍ଷ୍ମୀ ବଳ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ।
खंडगिरी चली साधुसंथ मेला आज मेलार तृतीय दिन वाराणसी काशी वृंदावन बद्रीनाथ और द्वारिकार आसी साधुसंथ चली होमयज्ञ नाम संकीर्तन में फाटी पड़ू खंडगिरी पहाड़ पाददेश आउ किछि भक्तंकर बेसमागम होपटे डाक्तर बाबा श्रद्धालुंकर जब भाव में दर्शन देउछन्ति डायबिटीज बीपी कैंसर भली अनेक रोग देखुछन्ति फळरे सेठारे लोकंकर प्रबल भिड़ जमुछि आखि खराब थिले भी से भल करि देउछन्ति काशी आसीथिबा महंत मोहन गिरी साधु निजर सिद्धि बल में अनेक दुरासाध्य रोग को भल कर अधिक आलोचना करने आम सहित जोड़ी होती आम करेस्पंडेंट सुमंत सुंदराय सुमंत खंडगिरी साधुसंतर समागम हो मेला चली मंत्र उच्चारण से होमयज्ञ फाटी पड़ू से ही परेश भितर देखा कि अनेक लोकंर भक्त समागम होती जो बाबा मैंने आसी किसी स्थानों जहाँ को लेकिन बेस चर्चा होते जे डाक्तर बाबा जेकि श्रद्धा को दर्शन दे लोक मान जहाँ स्वास्थ्यावस्था रही स्वास्थ्य जनित समस्या तार समाधान कराक नहीं लोक मान प्रतिक्रिया कौन रही लोक मैंने संतुष्ट अच्छा परिवेश आपड़ कि देखुं निहत भाव में जी एकाग्रता निष्ठा एवं तप कर सिद्धि साधना कर आगक जाणु आम साधुसंत को देखू जे अनेक घटना तो देखा मिलूँ अनेक रोचकपूर्ण कहानी देखा मिलूँ ये सबुठ गोटे रोचकपूर्ण दृश्य आपको देखू जे बर्तमान साधु बस मोबाइल धरी बाबा होती महंत मोहन गिरी नागाश्याम तेणु ताखक अनेक रोगी आसुंची ये कौन डाक्तर नुहंत ये जन होती साधक साधुसंत जहाँ को देखापी लोक आसड़ बाबा लिखुं प्रेसक्रिप्शन और ये भिड़ देखुं आपड़ पाखर जो भिड़ लग रही से भिड़ दर्शाऊँ जे बाबा पाखे केड़ रही बाबा को दर्शन करने सानिध्य लाभ करने दर्शन कर विभूति टी ने बेस भाव में भिड़ परित होणु अनेक रोगी भी अच्छा रोगी संपर्क आम किसी श्रद्धा भी आम प्रतिक्रिया ना आम जानापी चाहिए आपंटू जे आप आठ आठ कमी लगुचे परेश सब वर्ष आसू खंडगिरी मेला देखा बाबा ठूँ आशीर्वाद नौ बाबा आशीर्वाद लेकिन जाऊ आशीर्वाद द्वारा किसी सुफल मिलता है आठ सब प्रति वर्ष आसू ये हजार हजार लोक समागम हमें ये जानापी चाहिए जी ये अच्छा जहाँ गोटे पांच वर्षर छुआ देह खराब होता और बाबा पाखक आसला बाबा भल करते आज्ञा टे परिचय देव आपर जे आपर छुआर कौन होता के आसते बाबा एमती कौन कले आपको छुआ सुस्था जन्म रु से पांच वर्ष पर्यटन कथबार्ता कर बहुत डक्टर फक्टर देखला पर भी किसी लाभ मिलला ना एमती खंडगिरी मेला मुझे थोड़े बुलाक आसती आर वर्ष बाबा भेट हो कही बाबा कहले गोटे शंख पूजा करा पड़ो समुद्र पूरी समुद्र पाखे शंख पूजा कलापुर से पाटा को सका पीवा दब सन्ध्या धूप दौच सन्ध्या धूप देला पा रख शख भितर सका पीवा दब आसे पर कथबार्ता स्टार्ट करसक आस्ते आस्ते कथबार्ता स्टार्ट कला पूरा क्लीयर कथबार्ता विश्वास बढ़ी जाए बाबा भी अच्छा सहित बाबा आप तो नागा साधु है जे इसलिए जो क्या क्या बोल रहा है जो आप प्रेस्क्रिप्शन लिख रहा है कौन सा रोग रोगी आपका पास था एक्स वाई जेड कोई भी रोग हो जितना रोग है हम हर रोग ठीक कर सकते हैं लेकिन हमारे पास में ना तो कोई पुस्तक है जब रोगी सामने आता है तो अपने आप ज्ञान उभर के आता है कि हमें कैसे ठीक करना है अच्छा आप अपना रोग डॉक्टर नहीं है और डॉक्टर है थे पहले पढ़ा है हमने पर गुरु का ज्ञान है गुरु ने सिखाया है तो अब वो हम आपको नहीं बता सकते हैं कि हम क्या करते हैं कैसे करते हैं हमारे पास में मरीज आता है ऑटोमेटिक हमारे पास में दवाई आती है आपका सिद्धि का सिद्धि बन रहे नहीं सिद्धि समझ लो या कुछ भी समझ लो या हमारा मानसिक ज्ञान समझ लो कौन सा प्रदेश आपको घूमने के लिए उड़ीसा में आते हैं हम पूरा जो है पूरा हिंदुस्तान घूमते हैं नेपाल जाते हैं मॉरिशस जाते हैं और हिंदुस्तान तो हम घूमते ही हैं फिलहाल में ये खंडगिरी जो मेला चल रहे है बाबा प्रति कौटना कौट विश्वास रही कहीं लोक मान जहाँ भी समस्या समाधान हो पारि से पुणी थे बाबा दर्शन बाबा सानिध्य लाभ करने को आसुच्चे चित्र देखिपुँ कि संख्यार शह शह संख्यार लोक मीड़ जमी बाबा प्रेसक्रिप्शन देखुं सहित समाधान बाट कौन धन्यवाद सुमंत आपण तमाम सूचना
आस्था परवर्ती खबर को बेस किछि दिन धरि नियंत्रण रे रहितबा प्याज दर पूर्ण थरे उपर मुआ होछि। कटक छत्र बाजार रे 2 सप्ताह मतरे प्याज रो दर केजी प्रति 10 टंका वृद्धि पाई 60 टंका रे पहुचिछि। प्याज रो एही दर वृद्धि खाउटिंग को चिंता बढाइतिबा बळे चासी आंदोलन एवं अदिनिया वर्षा जगु प्याज उत्पादन बाधाप्राप्त होछि। सेबडा आगो को मध्य एही दर वृद्धि जारी रहि पारे बोली पूर्वानुमान करिछि कटक व्यवसायी संघ। किलो प्रति टंकाई 2 टंका करी दिनकु दिन वृद्धि पाई चलीछि प्याज दर। कटक छत्र बाजार रे 15 दिन तले केजी प्रति 40 टंका रे बिक्री हेउथबा नासिक रो प्याज दर एबे 60 टंका रे पहुचीछि। प्याज रो दर वृद्धि खाउटिंग को पूर्ण चिंता रे पकाईछि। सबडे नासिक रो आमदानी हेउथबा नाली प्याज रो दर वृद्धि परे छत्र बाजार व्यवसायी आंध्र ओ कोलकाता रु प्याज आमदानी करबा आरंभ करिछन्ति। प्याज रो दर टिके कम थिले मध्य एहार स्वाद नास्तिक प्याज भड़ी न होइथिबारु व्यवस्था मंद चलिथिबा कहिसेंति खुचुरा व्यवसायी। लास्ट टाइम नैथिले मो 50 रुपीज रे आज देखला आळु 60 रुपीज हे जाइछ। आउ छत्र बजाटे रेट कम रहउछि बाहर जो मार्केट रे अछि पेरिफेरी रे सेठी रेट तो आउरी अधिक रहउछि। से माने कम क्वालिटी रो प्याज को अधिक रेट रे बिकुछन्ति। 4 रु 5 प्रकार आउछि प्याज 30 जो 35 टका रु आरंभ करी 60 टका पर्यंत अछि। कलिकता प्याज रहुची 45 टका, नासिक प्याज रहुची 60 टका, आउ कर्नल प्याज रहुची 55 टका। प्याज रो दर वृद्धि पई चासी आंदोलन एवं नासिक रे होइथिबा अदिनिया वर्षा को दायी करिछंती होलसेल व्यवसायी। एबे प्याज उत्पादन रो समय होइथिले मध्य चासी माने आंदोलन को ओल्हाइथिबारु जमी रु प्याज अमल बाधाप्राप्त होइथिबा कहा जायछि। जदि अमल समय दर उच्च रहुचि तेबे एहा परिस्थिति आहुरी सांघातिक होइ पारे बोली आशंका मध्य करा जाउछि। सेबडे आगामी 2 सप्ताह परे स्थिति रे सुधार आसिबो किंतु एहा भितरे दर पूर्ण वृद्धि पाइ पारे बोली कहिछि छत्रपचार व्यवसायी संघ। प्याजर स्थिति नासिक रे सेटि उचारे ढैछि बहुत उचारे ढैछि नासिक रे सेटि प्याज मार्केट को तांग मंडी की सते आमदानी होउनी। आ द्वितीय रे तार कारण होउछि जे वर्षा सेठी भी लगी रही आईपाई कड़ा पड़नी दुई चाषी आंदोलन भी बहुत चाषी पिज खोलूना एक्सपोर्ट भी चली। छत्र बजार को दिनक 160 टन पिज आमदानी होले मंडी में दर वृद्धि एवं आवश्यक मुताबक पिज मिलून मात्र 40 टन में ताीमित हो जाए। कटकु नवेश महांती न्यूज 18 ओडिया। जीएसटी सरलीकरण करने दावी में ऑल इंडिया ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पक्षर आसंता 26 तारीख में भारत बंद डाकरा समस्त दुकान बजार बंद करने लगी डाकरा दी जाए। बंद को ओडिशा व्यवसायी महासंघ और गंजाम चैंबर ऑफ कॉमर्स समर्थन करिछन्ति। एने ब्रह्मपुर स्थित चैंबर ऑफ कार्यालय एक बैठक अनुष्ठित हो जिलार विभिन्न शाखा संघर कर्मकर्ता जोगद समस्त व्यवसायी को 26 तारीख में व्यावसायिक अनुष्ठान बंद करने को संघ पक्ष एस विभिन्न संघ पक्ष एक मोटरसाइकेल सहर परिक्रमा करने प्रधान मंत्री उद्देश्य से जिलापा एक दावीपत्र प्रदान बोली बैठक में निष्पत्ति एथसह खाउटी को बंद को समर्थन करने को निवेदन करने सहित बंद दिन कौन सामग्री न किणवाक संघ पक्ष निवेदन कर 26 फेब्रुवारी आम स्ट्राटेजी पूरा गंजाम डिस्ट्रिक्ट आम रिक्वेस्ट कर समस्त व्यवसाय लोक को निजे दुकान फुल डे बंद करने निमंत्रण दिखाई कहुई समस्त 100% सहमत अच्छा आम ए मीडिया थ्रु समस्त प्रजा ऑफ गंजाम डिस्ट्रिक्ट को रिक्वेस्ट करदिन बिल्कुल किसी शॉपिंग रखे नहीं जो सरकार नियम नीति रे आम सब समस्त व्यवसायी मैंने अतिष्ठ हो गले कन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स यही आह्वान देती जे व्यवसायी मानक जो आक्रोशमूलक पदक्षेप सरकार मान नौ विरोध कर 26 तारीख दिन आम बंद डाकरा दिखाई। आंतर्जातिक मातृभाषा दिवस अवसर में भुवनेश्वर आयोजित हो ओडिया जागरण यात्रा समाज ओडिया आंदोलन ओडिशा एवं मो भाषा पक्ष आयोजित एक कार्यक्रम में राज्यर विभिन्न श्रेणी में पाठ्यक्रम को संपूर्ण भाव में ओडिया भाषा प्रस्तुत करने राज्य सरकार उद्यम करने मत प्रकाश पाई। कार्यक्रम में भाषा और साहित्य प्रति आग्रह रखिता विभिन्न वर्गर लोके सामिल होते प्रथम कथा हला ओडिशा भाषा को ओडिशा रे संपूर्ण प्रचलन शिक्षा निजुक्ति एवं व्यवसाय सब क्षेत्र में ओडिया भाषा को पूर्ण भाव प्रचलन करवा ओडिया जातीयता बोध को
पुनर्स्थापन करिबा छै आज दिनर हमर सबुट गोटे बड़ वार्ता जहाँ आम ये जागरण जात्रा आरंभ कर आमे आपण को अमर खास कार्यक्रम बाइजूस यंग जीनियस रे भेटाइलु यंग जीनियस 6 वर्षर ऋषि को जहां को आईक्यू 180 बाइजूस यंग जीनियस में हम मिले एक ऐसे करिश्माई बच्चे से जिनका आईक्यू 180 से ऊपर है, वो अभी सिर्फ 6 साल की उम्र में। आइए उनसे पूछते हैं कि उन्हें बाइजूस यंग जीनियस का मंच कैसा लगा। ऋषि शिव प्रसन्ना हमारे साथ हैं। ऋषि, हाय, हाउ आर यू? आई एम फाइन, हाउ आर यू? वेरी वेरी फाइन। डिड यू एंजॉय कमिंग ऑन बाइजूस यंग जीनियस? आई एंजॉय मीटिंग विद यू। यू एंजॉयड मीटिंग विद मी? यस। व्हाट आर यू बिजी डूइंग दीस डेज? आई वाज वर्किंग ऑन अ पीरियोडिक टेबल वीडियोस। ओके, टेल मी व्हाट डिड यू लाइक द मोस्ट? I like being on the stage. What did you enjoy most in the conversation? I enjoyed the part when we tried out the IQ test app. Correct. Rishi, I wish you all the very, very best. Thank you. समस्त होइछ बुलेटिन को एट रखिबो अधिक और पाई लगन करंतु न्यूज़ देखिन ओडिया रकम हम फेसबुक पेज स्लैश न्यूज़ देखिन ओडिया ट्विटर हैंडल @ न्यूज़ देखिन ओडिया यूट्यूब चैनल स्लैश न्यूज़ देखिन ओडिया। नमस्कार।